तेज बारिश से काठरा गांव बना टापू में पानी फंसे लोगों को किया जा रहा है रेस्क्यू। ट्रैक्टर में बैठकर पहुंचे जिला कलेक्टर और एसपी। सपोटरा क्षेत्र में लगातार तेज बारिश से नदी नाले उफान पर है। चारों तरफ पानी ही पानी भर गया है। तेज बारिश के चलते अत्यधिक पानी से काठरा गांव टापू में तब्दील हो गया है, जिससे गांव में करीब 350 लोग फंस गए हैं। सोमवार दोपहर जिला कलेक्टर नीलाभ सक्सेना और पुलिस अधीक्षक लोकेश सोनवाल ट्रैक्टर पे बैठकर गांव काठरा पहुंचे, जहां लोगों को सुरक्षित निकालने के लिए अधिकारियों को निर्देश दिए। सिविल डिफेंस एसडीआरएफ की टीम पानी में उतर गई और पानी में फंसे लोगों को बाहर निकालने का कार्य किया जा रहा है। इस दौरान चिकित्सा विभाग की टीम भी मौके पर मौजूद है।